नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका अपने चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत करना चाहूँगी। दोस्तों, चैनल का नाम तो मैं आपको क्या ही बताऊँ, मेरे ही नाम से चैनल का नाम है। और दोस्तों, काफ़ी दिनों से, लंबे टाइम से हम बिल्कुल इस चैनल से गायब हैं। इसके लिए हम आपको जितने भी बहाने मैं कर लूँ, वो सब सब गड़बड़ है, सब झूठ है। तो उससे अच्छा है, बेहतर ये होगा कि हम लोग जो है अपना आज का सेशन आराम से स्टार्ट कर लेते हैं। ओके। तो यहाँ पे दोस्तों आज हम लोग थोड़ा सा जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस पे ध्यान देने वाले हैं। बहुत ही बढ़िया आपका ये सेशन होगा। ध्यान से बस क्वेश्चंस को देखते जाइए और अपने आंसर्स को जो है ना सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। पहला जो प्रश्न दिया गया है दोस्तों, बोला गया है कि पृथ्वी से मंदाकिनी आकाशगंगा को सबसे पहले किसने देखा। हु फर्स्ट सॉ द मंदाकिनी गैलेक्सी फ्रॉम द अर्थ। ओके। तो यहाँ पे दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके। गैलीलियो है, मार्टिन स्मिथ है, मार्कोनी है और न्यूटन है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या है, वो देख लेते हैं। तो दोस्तों गैलीलियो ने सबसे पहले जो है देखा हुआ था। इसके साथ साथ आपको क्या पूछा जा सकता है दोस्तों, आप उसको कहीं पर भी नोट कर सकते हैं। गैलीलियो जो है, इन्होंने 1609 1609 में सबसे पहली बार जो दूरबीन है, जिसको हम लोग टेलीस्कोप, जो दूर देखा जाता है, जिससे दूर के आकाशगंगा की चीज़ें जो देखी जाती हैं, उसको हम लोग दूरबीन कहते हैं। तो दूरबीन का सबसे पहले जो खोज किया था इन्होंने ही देखा था। तो दूरबीन का उपयोग करते हुए इन्होंने क्या किया था, गैलेक्सी को देखा था। और गैलेक्सी क्या है, आकाशगंगा क्या है दोस्तों, आपको पता है जो हमारे ब्रह्मांड में जो ऊपर जो तारे हैं ढेर सारे, तो जो असंख्य तारे हैं उनको हम लोग गैलेक्सी कहते हैं, ठीक है। और जो हमारे पूरे ब्रह्मांड का जो एक रूप है, वो बहुत सारी असंख्य गैलेक्सी का एक कंबाइंड फॉर्म, एक सम्मिलित रूप है, ठीक है। और हमारी जो आकाशगंगा है, हमारा जो गैलेक्सी है, उसको हम लोग मिल्की वे के नाम से भी जानते हैं। चलो आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। प्रश्न पूछा गया, महाविस्फोट सिद्धांत संबंधित है, किससे संबंधित है। यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शंस दे रखे हैं दोस्तों, ध्यान से इसको देखिए। एक में दिया हुआ है महाद्वीपीय विस्थापन से, कॉन्टिनेंटल डिस्प्लेसमेंट। फिर है ब्रह्मांड की उत्पत्ति से, हिमालय की उत्पत्ति से, ज्वालामुखियों के विस्फोट से। अब आपको बताना है कि करेक्ट ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, जो महाविस्फोट सिद्धांत है ना, ये आपका किससे रिलेटेड है, तो वो आपको याद रखना, ये आपके ब्रह्मांड की उपस्थिति से संबंधित है। और इस सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया है, वो किसने किया है दोस्तों, तो याद रखेंगे आप, जॉर्ज लिमतेयर, उन्होंने इसका प्रतिपादन कर रखा है। करेक्ट ऑप्शन दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, ब्रह्मांड की उत्पत्ति, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। लिख लीजिए इसको कहीं पे भी कि इनकी जो इसका जो प्रतिपादन किया है वो किसने किया है, जॉर्ज लेम्तेयर ने किया है। नाम देखिए कितना खूबसूरत है, लेम्तेयर। और उसके अलावा दोस्तों अगर ईयर पूछा जाता है तो 1894 1896 में इसका उद्घाटन, या मतलब उद्घाटन नहीं, क्या बोलेंगे इसको, उसको कह सकते हैं प्रतिपादन जो है वो किया गया था, ठीक है। सॉरी, माफ करिएगा, इधर उधर निकल जाता है, अब्बा हमारे हारमोनियम बजाते थे। उसके बाद देख लेते हैं इस सिद्धांत में दोस्तों क्या चीजें पूछी, इससे क्या मतलब, इस सिद्धांत में क्या है कॉन्सेप्ट, ये थोड़ा सा हम लोग को समझने वाली बात है दोस्तों। तो देखिए ये जो सिद्धांत है ना, इसमें यही बताया गया है कि ब्रह्मांड पहले से, जो हमारा पूरा यूनिवर्स है, वो पहले से बहुत भारी एक गोला हुआ करता था। और एक समय के बाद विस्फोट हुआ, वह ऐसा कहना था पहले जो बिग बैंग थियरी आई थी उसमें, कि एक समय के बाद विस्फोट हो गया। और फिर विस्फोट होने से जो भी टुकड़े थे उससे वो सब धीरे धीरे अंतरिक्ष में तारे के रूप में बदल गए, ऐसा बिग बैंग थ्योरी में कहा गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। धूमकेतु जिसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं, उसे क्या कहते हैं, पृथ्वी, शुक्र, सूर्य और बृहस्पति। तो दोस्तों करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा सूर्य। धूमकेतु जो है, धूमकेतु का दूसरा नाम आपका क्या है वो समझना है दोस्तों। तो धूमकेतु को हम लोग पुच्छल तारा भी कहते हैं, ठीक है। और ये सूर्य से दूर हमेशा आपको ठंडे जगह पे, अंधेरे जगह पे ये पाया जाता है। ये बहुत लंबे होते हैं लेकिन इरेगुलर होते हैं और इसेंट्रिक भी होते हैं, यानी कि असमकेंद्रित भी होते हैं। और एक असमकेंद्रित कक्षा में ही ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन में क्या दिखाया गया है, जब अर्धचंद्र होता है तो सूर्य चंद्र, अब देखिए यहाँ पूछा गया है, जब अर्धचंद्र होता है तो सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच कितना बड़ा, कितना जो है कोण बनता है, वो पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ वही थोड़ा सा हाफ मून से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका, कि हाफ मून के टाइम पे जो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच जो कोण बनता है वो कौन है, 45, 90, 180 और 270। अब इसमें दोस्तों आप आराम से इसको, अर्धचंद्र को ना हम लोग इंग्लिश में हाफ लूनर एक्लिप्स भी बोलते हैं, ठीक है। हाफ लूनर एक्लिप्स जो है उसके दौरान पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य का
कितना डिग्री का कोण बनता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। दिमाग में आंसर सोच ले रहे हैं या जल्दी हो जा रहा है, ये भी कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। जल्दी हो जा रहा है तो भाई कुछ नहीं कह सकता, थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। जल्दी जल्दी सोचते हुए आंसर देते हुए आगे बढ़ो। 45, 90, 180 और 270। तो करेक्ट ऑप्शन आपका 90 हो जाएगा, 90 डिग्री, जिसको कि हम सम कोण भी कहते हैं, वही यहाँ पे अंश आपका बन जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बिना समय वेस्ट किए हुए। आगे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, वेरी वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें बोला गया कि इनमें से कौन सा सौर प्रणाली से संबंधित नहीं है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट रिलेटेड टू द सोलर सिस्टम। अब यहाँ पे दोस्तों आपके पास चार ऑप्शन है, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु ग्रह और निहारिका। चलें, अब आपको बताना है दोस्तों कौन सा इसमें से आपके सोलर सिस्टम से रिलेटेड नहीं है। चलिए तो देख लेते हैं दोस्तों, करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, निहारिका। निहारिका जो है ये आपका ब्रह्मांड से रिलेटेड नहीं है। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपके यूनिवर्स में ढेर सारी गैलेक्सीज हैं, ढेर सारे आकाशगंगा हैं, उन्हीं का सम्मिलित रूप है ये। और हर एक आकाशगंगा में औसतन आपके समझ लीजिए कि 100 बिलियन तारे जो हैं वो पाए जाते हैं। तारे में क्या चीज़ होती है मालूम होगा आपको, हाइड्रोजन हीलियम होता है। और हाइड्रोजन और हीलियम जो है ये आपका मिलकर के क्या फॉर्म कर लेते हैं, नेबुला भी फॉर्म कर लेते हैं। और उसके अलावा दोस्तों आपके जो सौर मंडल के जो मतलब सोलर सिस्टम के जो पार्ट है वो कौन कौन से हैं, क्षुद्र ग्रह है, धूमकेतु है, उल्का पिंड है, ये सब है, लेकिन निहारिका नेबुला उसमें नहीं आता है। चलो आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या पूछा गया है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले ग्रहों की कुल संख्या। चलिए बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है, पूछा गया है सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले ग्रहों की कुल संख्या पूछी गई है यहाँ पे। दोस्तों आपके पास 5, 8, 7 और 6 दे रखा है, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, तो करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा दोस्तों 8। सूर्य के चारों परिक्रमा करने वाले ग्रहों की संख्या जो है वो 8 है। अब देखिए इसके से रिलेटेड आपको क्या क्या 8 में किसका किसका नाम आता है, मंगल का नाम आता है, बृहस्पति, शनि, अरुण, शुक्र, बुध, ये सब आते हैं, ठीक है। और ये जितने भी हैं ये सब ग्रह जो हैं ये सूरज के की परिक्रमा करते हैं और परिक्रमा करते हुए पश्चिम से पूरब की ओर चले जाते हैं, ठीक है। तो ये है, ये कुछ बेसिक बातें हैं जो आपको ऑलरेडी इसमें पता होंगी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। सौर प्रणाली के 4 सबसे बड़े ग्रहों का क्रम यहाँ पे पूछा गया है, बृहस्पति, बुध, शनि और अरुण। बुध, बृहस्पति, शनि और वरुण, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। फिर दे रखा है बृहस्पति, बुध, शनि और वरुण। चलो ध्यान से देख लीजिए अपने ऑप्शंस को भाई, कोई प्रॉब्लम है तो आप बता सकते हैं, खैर उसमें कोई दिक्कत होगी नहीं, मुझे बल मालूम है। चलो देख लेते हैं दोस्तों। सौर प्रणाली के 4 सबसे बड़े ग्रहों का नाम है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ठीक है। चलिए सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं। आकाशगंगा वर्गीकरण की इकाई है, अब यहाँ पूछा गया है सर्पिलाकार आकाशगंगा के रूप में, फिर दिया गया है वैद्युत गैलेक्सी के रूप में, आयताकार गैलेक्सी के रूप में, गोलाकार गैलेक्सी के रूप में। आकाशगंगा जो है इसकी इकाई यहाँ पे पूछी गई है, तो दोस्तों करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सर्पिलाकार आकाशगंगा के रूप में। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखिए अगर हम लोग आकाशगंगा को हम लोग स्ट्रक्चर वाइज देखें तो वो ओवल होता है, स्पाइरल होता है, इरेगुलर होता है, अंडाकार होता है, और आपका जो है वो क्या हो जाता है, सर्पिलाकार होता है और अनियमित भी हो जाता है। तो बहुत सारे उसमें जो है आकार माने गए हैं। निम्नलिखित में से किन ग्रहों का कोई भी उपग्रह नहीं है, विच ऑफ द फॉलोइंग प्लैनेट डज नॉट हैव एनी सैटेलाइट। दोस्तों देखिए ये सेशन हम कर तो रहे हैं, पर देखिए होता क्या है ना कि मतलब उतना आप लोगों का कमेंट और रिस्पॉन्स ये सब अपने चैनल, मेरा खुद का चैनल है, तो हम आशा करते हैं, बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर भी नहीं हैं अभी। जितने भी बच्चे हैं वो अगर सपोर्ट करना चाहते हैं कि नहीं, आप मुझे अनअकैडमी के अलावा यूट्यूब पे मेरे खुद के चैनल पे भी मुझे अगर देखना चाहते हैं ना, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस चैनल में आपको, इस वीडियो में, एक्चुअली नॉट चैनल, इस वीडियो में आपको नीचे कमेंट करना होगा कि आप नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहते हैं, बस इतनी सी बात है यार। और बस इतनी सी ही बात है और आगे क्या बताऊँ मैं, यही आपको करना है। और आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि ये वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट जो वीडियो चाहिए होगा वो किस पे चाहिए होगा, ठीक है। मैंने अभी सोचा है कि मैं आपको एमसीक्यू सॉल्व करवाऊँ ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो आपको थोड़ा मदद करे, बाकी तो सब भगवान की मर्जी है, जो आप चाहेंगे वही होगा। निम्नलिखित में से किन ग्रहों का कोई भी उपग्रह नहीं है, मंगल और शुक्र, बुध और शुक्र, मंगल और बुध और नेपच्यून और प्लेटो। चलो आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बुध और शुक्र, ठीक है। ये जो है किसी ग्रहों का कोई भी, ये किन ग्रहों का निम्नलिखित किन ग्रहों का कोई उपग्रह नहीं है,
तो बुध और शुक्र जो है ना, इसका कोई उपग्रह नहीं है। ठीक है, बुध और शुक्र का दोस्तों सैटेलाइट नहीं है। बुध जो है ये आपके सूरज का सबसे पास का है और सौरमंडल का सबसे छोटा है ये ग्रह। और उसके अलावा वीनस जो है, जिसको हम लोग शुक्र के नाम से भी जानते हैं, ये सूर्य का दूसरा सबसे पास का ग्रह है। ठीक है, और उसके अलावा सूर्य की जो एक परिक्रमा होती है वो कितने दिन में ये पूरी कर लेता है, ये अगर आपको पूछा जाएगा तो ये जो शुक्र है वो सूर्य की परिक्रमा 225 दिन में पूरा कर लेता है। अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बृहस्पति का उपग्रह नहीं है। अब यहाँ पे आपको पूछा गया है आपको बताना है। करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, डेमोस। डेमोस जो है ये बृहस्पति का उपग्रह नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। केपलर का ग्रहों का गति के नियम बताया गया है और उसमें आवर्तकाल का अवधि का वर्ग किसके बराबर है, ये यहाँ पे आपको बोला गया है। सेमी लॉन्ग एक्सिस, सेमी लॉन्ग एक्सिस स्क्वायर, अर्ध दीर्घ अक्ष के घन सेमी लॉन्ग एक्सिस क्यूब और अर्ध दीर्घ अक्ष का चतुर्थ शक्ति। तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, केपलर का नियम जो है, देखिए केपलर ने ना प्लानिटरी मूवमेंट के ऊपर में अपना नियम दिया हुआ था, मतलब ग्रही गति के बारे में उन्होंने बताया था। उन्होंने बोला था कि सभी जितने भी ग्रह हैं उनकी कक्षा हमेशा कैसी होती है, दीर्घवृत्ताकार, यानी कि एलिप्टिकल उसको कहते हैं। और उसके अलावा सूर्य जो है इनके केंद्र में स्थित होता है और सूर्य के चारों ओर ये परिक्रमा करते रहते हैं, ये बात उन्होंने बताई थी। उसके अलावा उन्होंने ये बताया था कि जो भी ग्रह सूर्य को जोड़ते हैं वो हमेशा, जो भी ग्रह सूर्य से जुड़ते हैं वो उनकी हमेशा सूर्य से जुड़ने वाली एक रेखा होती है जिसके वो समान समय अंतराल में एक क्षेत्रफल भी तय कर लेते हैं, उनका ये खासियत होता है। बाकी चीजें आप खुद जानते होंगे इसके बारे में, उसको आप एक बारी देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से पृथ्वी के किस खगोलीय पिंड की दूरी सबसे अधिक है, ये क्वेश्चन है यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, शनि, अरुण, वरुण और बृहस्पति। तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों आपको क्या हो जाएगा यहाँ पे, वरुण। ठीक है, चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन आपका क्या है, वरुण है। और सूर्य की दूरी के अनुसार अगर हम लोग एक लगाएं तो बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल है, फिर बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। ठीक है, तो सबसे दूर आपका वरुण है और सबसे पास में आपका बुध है। ठीक है, तो यही आपको है जो नेपट्यून जिसको बोला जाता है, नेपट्यून वरुण यहाँ लिखा हुआ है, नेपट्यून कर लीजिएगा, ये सबसे दूर में है। ठीक है, काफी ज्यादा दूर है, मतलब कुछ 4 अरब के आसपास है, 4 अरब किलोमीटर। तो नेक्स्ट आ जाते हैं, बृहस्पति का द्रव्यमान है लगभग कितना है, सूर्य के द्रव्यमान का 10वां भाग, सूर्य के द्रव्यमान का 1000वां भाग, सूर्य के द्रव्यमान का 100वां भाग, सूर्य के द्रव्यमान का आधा भाग। तो दोस्तों जो बृहस्पति का द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान का 1000वां भाग है और ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। यहाँ पे वायुमंडलीय दाब पृथ्वी के वायुमंडलीय दाब की तुलना में 1 करोड़ गुना अधिक होता है। और इस ग्रह के लिए हम लोग जो है, इस ग्रह के लिए हम लोगों के यहाँ से एक सैटेलाइट भेजा गया था, उस सैटेलाइट का नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना होगा। ठीक है, ये कुछ तो काम आप भी कर लें, बस खाली मटरगश्ती से आराम से आँख कान मतलब आँख और कान दोनों ही खड़े रखने से कुछ होगा नहीं, कमेंट सेक्शन में आंसर भी कर दे। ठीक है, हमारे सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, चलो बता दो जल्दी से। शुक्र, बुध, मंगल और बृहस्पति। तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, वीनस जो है ना, ये हमारे सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। ठीक है, वीनस जिसको कि हम शुक्र के नाम से भी जानते हैं, और ये जो है इसको हम लोग शाम का तारा के नाम पे भी जानते हैं। हम लोग इसको, सॉरी, शाम का तारा तो कहते ही हैं, उसके अलावा हम लोग इसको शायद नहीं, इसको हम लोग दोनों कहते हैं, शाम और सुबह दोनों का तारा कहते हैं। हाँ, इसको हम लोग इवनिंग स्टार भी कहते हैं, मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं, ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एक निश्चित आकृति में अवस्थित तारों का समूह क्या कहलाता है, ग्रुप ऑफ स्टार्स लोकेटेड इन अ फिक्स्ड आकृति, फिगर में रहता है, आकाशगंगा, नक्षत्र और फिर एंड्रोमेंडा, सौरमंडल क्या बोलते हैं उसको। तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों आपको क्या हो जाएगा, उसको हम लोग नक्षत्र बोलते हैं। रात्रि में आकाश में दिखने वाले जो भी तारे होते हैं इनके विभिन्न समूहों को एक निश्चित आकृति में दिया गया है, जिसको हम लोग तारामंडल भी कहते हैं या फिर नक्षत्र भी कहते हैं। नक्षत्र को इंग्लिश में शायद कॉन्स्टिलेशन कहा जाता है, तो कॉन्स्टिलेशन भी कहलाता है ये। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, सिंपल सी बात है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। जितने भी बच्चे मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे हैं, जितने भी बच्चे मुझसे जुड़े रखे हुए हैं, बच्चे क्या हैं, अब आप बच्चे नहीं बारी भरकम मुस्टंडे हैं,
तो इसके लिए कुछ नहीं कहा जा सकता है। अब आपको क्या करना है कि आपको सिर्फ सपोर्ट कर देना है, एक छोटा सा सपोर्ट, जो कि आपकी तरफ से मेरे लिए इतना ही। हम अभी देखिए, वैसे तो हम कभी कुछ कहते नहीं है, एक छोटी सी चीज़ मैंने आपसे बोली है कि आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर लें। चैनल को ज्वाइन करने के साथ साथ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो जो है वो आपको कैसा लगा। क्या आपको जो है कोई दिक्कत आ रही है, आप अपना नेक्स्ट टॉपिक मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं कुछ दिन रिकॉर्डेड ऑडियो जो है वो डालने की कोशिश करूँगी। अगर आप कोशिश क्या करूँगी, अगर आप डेली डेली के लिए बोल देते हैं, अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आता है, तो हम आगे पूरी कोशिश करेंगे कि हम वीडियो अपलोड करते रहें। और हर बार लास्ट वीडियो में मैं आपको ये ज़रूर कहती हूँ, पर ठीक है, बाकी आपकी इच्छा। चलो मिलते हैं हम लोग। थैंक यू सो मच और ऑल द बेस्ट।